तो देखिए दोस्तों, सूखा हुआ पेड़ को हेलीकॉप्टर के मदद से ऐसे काटा जाता है। सबसे पहले एक आदमी को पूरा व्यवस्था के साथ उस पेड़ पर चढ़ा दिया जाता है जिस पेड़ को काटना होता है, और उस हेलीकॉप्टर से एक रस्सी को कुछ इस तरीके से लटका दिया जाता है और दूसरा छोर उस पेड़ में बांध दिया जाता है। कुछ इस प्रकार से बांधा जाता है जो आप देख पा रहे होंगे। फिर कट्टर मशीन ले करके उस सूखे हुए पेड़ को इस प्रकार काटा जाता है। जब ये पेड़ के आधा भाग कट जाता है तो हेलीकॉप्टर ऊपर से ही उठाकर लेकर चला जाता है और किसी भी व्यक्ति को चोट लगने से बच जाता है।